Hi everybody. So today we are going to start with a new topic, which is exemption from GST. In the last class we covered a reverse charge mechanism, and today we are going to start with exemption. Exemption will be of two lectures. Ek aur lecture hoga iske baad, and then it is finished. And there's only one topic left in GST, which is procedural compliances. In that topic we are going to talk about various returns, various forms of registration, ITC, tax payment. Different taxable persons have to take different type of registration. So all those topics are covered there in your procedural compliances. After this, our GST or indirect taxation will be finished. Uska course aur uske lectures complete ho jayenge. Thode bahut topics ya kuch confusions hain, wo queries hain, wo main alag se discuss kar lunga. CA students ke liye ek real estate ka alag se aapke study material mein hai. So I'll give one lecture on those two or three services which have been emphasized. For CA students. CA students ke liye there is going to be one more topic which is customs duty. CA ke course mein nahi hai. CS ke liye 5 to 10 marks ka weightage hota hai. So I'll upload 2 to 3 lectures of customs duty for you. So those lectures are not to be seen by the CA students. Next, we are going to, after completion of these 2-3 topics, we are going to start with our direct taxation, that is income tax. एक छोटी सी चीज और बता देता हूँ सी एस स्टूडेंट्स के लिए. ये दोनों टॉपिक जो आर सी एम रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म और एग्जेम्पशन हम पढ़ने जा रहे हैं तीन लेक्चर्स में, ये आपके सिलेबस में आपके जो स्टडी मटेरियल है उसमें ज्यादा नहीं दिए, इतने एक्सटेंसिवली नहीं दिए जितने एक्सटेंसिवली मैं पढ़ा रहा हूँ. बट कोई डाउन साइड नहीं है, तीन ही लेक्चर्स हैं, हम इसे कवर कर लें तो ज्यादा अच्छा रहेगा. रीजन बीइंग आपके करिकुलम में वो ऐड तो कर दिया है उन्होंने, दे हैव इंक्लूडेड द टॉपिक रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म. So if you go through the index, reverse charge mechanism is there, exemption from GST is there, but if you come to the study material, itna extensively nahi diya hua. So the problem with both the institute is, yahan par aapka study material ki body alag hai, jo ek particular set of council hai jo study material banati hai, and there's a council or there's a different department which prepares your exam. So these two departments are different. फॉर एग्जाम्पल ICAI की बात करूँ तो बोर्ड ऑफ स्टडीज है, तो बोर्ड ऑफ स्टडीज आपके एग्जाम नहीं बनाता, वो कोई और एग्जामिनेशन का एक अलग सेक्शन है. अब होता क्या है कि बोर्ड ऑफ स्टडीज ने कुछ टॉपिक इंक्लूड कर दिया, इंडेक्स में आ गया, बट दे हैव नॉट इंक्लूडेड एक्सटेंसिवली इन योर स्टडी मटीरियल, उतना डेप्थ में वो नहीं इंक्लूड किया है. वेन एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट इज प्रिपेयरिंग योर एग्जाम, दे डू नॉट गो थ्रू ईच एंड एवरी पेज ऑफ योर स्टडी मटीरियल की कितना कवर किया है कितना नहीं किया, दे जस्ट सी विच टॉपिक्स आर इंक्लूडेड विच टॉपिक्स आर नॉट देयर. So if reverse charge mechanism is there, exemption from GST is there, they are going to start giving questions out of these topics. So it is better that we be on a safer side aur hum ye topics cover kar le, right? It is not like we are spending like 10 to 15 lectures on these topics. They are very small topics. Ise hum cover kar lenge aur itne difficult bhi nahi hai, theoretical hai. Hum एक बार मेरा लेक्चर आप देख लेंगे, देन जस्ट गो थ्रू द नोट्स वंस और ट्वाइस, रिवीजन करेंगे, क्वेश्चन आंसर्स जब करेंगे तो यू विल बिकम हैबिचुअल टू दीज. इतना कुछ टफ नहीं है. सो लेट अस स्टार्ट विद एग्जेम्पशंस फ्रॉम जीएसटी. वी आर फर्स्ट गोइंग टू टॉक अबाउट व्हाट इज एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन होती क्या है. सो जैसा कि हमने बात की थी 279A में, आर्टिकल 279A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया गिव्स पावर to form a committee or a council which is going to govern the entire law of GST, which we call GST Council. So GST Council has the power to give exemptions. तो ये हमने वहाँ पर भी बात की थी कि GST Council के जो task हैं, क्या-क्या करेगी GST Council, उसमें हमने इसको भी include किया था. Let us now talk about from a law perspective कि Act ने कहाँ GST Council को power दी कि आप exemptions बता सकते हैं कि इन इन goods पर exemption होगी या इन सर्विसेज पर एग्जेम्पशन होगी. सो सेक्शन 11 डील्स विद एग्जेम्पशन फ्रॉम जीएसटी. सो यहां पर हम देखेंगे कि सेक्शन 11 ने पावर दी है जीएसटी काउंसिल को कि आप टाइम टू टाइम कुछ गुड्स एज यू मे डीम नेसेसरी, अगर आपको लगता है कि इन गुड्स को एग्जेम्प्ट करने की जरूरत है तो टाइम टू टाइम आप एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन के जरिए उन गुड्स को, उन पर्टिकुलर गुड्स को, कमोडिटीज को या फिर उन पर्टिकुलर सर्विसेज को एग्जेम्प्ट कर सकते हैं. सो द लीगल बैकग्राउंड for exemption is section 11. So we'll see what the section says. Exemption mein bata deta hun kya hoti hai basically.
लेट अस सपोज गवर्नमेंट को लगता है कि इस पर्टिकुलर गुड्स या इस पर्टिकुलर सर्विसेज पर मुझे टैक्स कलेक्ट नहीं करना. सो इफ वी गो टू द सेक्शन ऑफ सप्लाई, सेक्शन 7, सेक्शन 7 के अकॉर्डिंग क्या, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं मिल्क की बात करता हूँ, सो सेक्शन 7 के अकॉर्डिंग क्या मिल्क की सेल सप्लाई है, क्या मिल्क गुड्स है? यस, सबसे पहला पॉइंट मिल्क गुड्स है. अगर कोई इसका बिजनेस कर रहा है और सेल कर रहा है तो सेक्शन 7 के अकॉर्डिंग वो क्वालिफाई कर जाएगा और वो सप्लाई बन जाएगा. सो सेक्शन 7 के अकॉर्डिंग क्वालिफाई कर गया, सेक्शन 9 ने उस पर जीएसटी लेवी कर दिया. हमने सारे शेड्यूल्स देख लिए, किसी भी शेड्यूल से उसे बाहर नहीं किया, शेड्यूल 3 में भी मिल्क नहीं है, सो दैट मीन्स इट इज अ सप्लाई. अब टैक्स भी लग गया, सब कुछ हो गया, बट गवर्नमेंट ने ये सोचा कि हमें इस पर्टिकुलर, सिंस इट इज अ नेसेसिटी, इट इज एन एसेंशियल कमोडिटी विच इज यूज्ड बाय एवरीबडी, ऑलमोस्ट एवरीबडी इन आर कंट्री, और ये बहुत एसेंशियल चीज है, छोटे से छोटा आदमी भी इसे कंज्यूम करता है. तो गवर्नमेंट ने ये सोचा कि इसे हम जीएसटी से बाहर रखेंगे, इसे हम एग्जेम्प्ट कर देंगे. अगर वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की तरह उसे जीएसटी से बाहर करते या शेड्यूल 3 में अगर वो कुछ चेंज करते, उन्होंने एक्ट अमेंड करना पड़ता. और ऐसा भी हो सकता है कि टाइम टू टाइम कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि जिन्हें एग्जेम्प्ट करना पड़े, और फिर जब वो टाइम पास हो जाए, वो पीरियड पास हो जाए, फिर हम उन्हें फिर से टैक्सेबल करते हैं. सो एक ऐसा ऑप्शन चाहिए था कि जब हमारी मर्जी और जब हमें जरूरत हो, जब हमें जरूरत हो तब हम उन चीजों को एग्जेम्प्ट कर दें, उन पर टैक्स बोल दें कि इन पर टैक्स अभी नहीं लगेगा, और जब वापस से हमें लगे कि नहीं अब इन पर टैक्स लगा देना चाहिए तो हम उन पर टैक्स लगा सकते हैं. तभी ये सेक्शन आया, सेक्शन 11 इंसर्ट किया लॉ में, और उन्होंने पावर दे दी जीएसटी काउंसिल को कि ये देखेंगे हम, इफ इट इज इन पब्लिक इंटरेस्ट, ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द काउंसिल बाय नोटिफिकेशन, कुछ गुड्स को या सर्विसेज को काउंसिल एग्जेम्प्ट कर सकता है. डिसाइड कौन करेगा किसे एग्जेम्प्ट करना है किसे नहीं करना? काउंसिल डिसाइड करेगा. ठीक है, कैसे कम्युनिकेट करेगा? बाय नोटिफिकेशन. चलिए, तो यहां पर आपको क्या लगता है सेक्शन 11 में क्या लिखा होगा कि मिल्क एग्जेम्प्ट है, ये एग्जेम्प्ट है, वो एग्जेम्प्ट है? नो, सेक्शन 11 इज ओनली टॉकिंग अबाउट द पावर्स दैट इट हैज गिवन टू द जीएसटी काउंसिल टू एग्जेम्प्ट पर्टिकुलर गुड्स और पर्टिकुलर सर्विसेज. सो सेक्शन 11 इज ओनली टॉकिंग अबाउट दिस. सेक्शन 11 इज नॉट सेइंग कि इसमें मिल्क आएगा या फिर वीट आएगा या राइस आएगा, इसकी बात नहीं कर रहा, ये बस पावर दे रहा है. सो जितने भी एग्जेम्पशंस आए वो कैसे आए? इस सेक्शन के पावर से, जो नोटिफिकेशन इशू किए हैं उसके पावर से एग्जेम्पशंस इस समय फोर्स में है. सो लेट अस सी व्हाट एग्जेम्पशन, व्हाट सेक्शन 11 सेज. यहां पर मैं, आप जैसे देख रहे हैं, मैंने नोट्स आपके प्रिपेयर किए हैं. ऑन द लेफ्ट साइड इज द बेयर एक्ट, ये बेयर एक्ट की लैंग्वेज है पूरी, सब कुछ बेयर एक्ट का है. ऑन द राइट साइड इज द एनालिसिस. सो आपको अभी मैं पूरा करवा रहा हूँ, बट एट द एंड ऑफ द डे व्हेन यू आर रिवाइजिंग यू हैव टू जस्ट गो थ्रू द एनालिसिस. अगर कुछ कंफ्यूजन होता है, कोई ऐसा पॉइंट आ गया जहां पर नहीं समझ में आ रहा, देन यू हैव टू रेफर द एक्ट. वो आप पढ़ सकते हैं, आपको समझ आने लग गया है अब तो आप उससे जो भी आपका डाउट है वो क्लियर हो सकता है. बट फॉर रिविजन पॉइंट ऑफ व्यू आपके साइड में बस ये देखना है कि ये सेक्शन का सबसेक्शन क्या बोल रहा है. सो लेट अस सी whether government is satisfied that it is necessary in the public interest to do so. Jab aisa lagta hai government ko ki public interest mein hai ye karna. On the recommendation of the council by notification. Recommendation council recommend karegi aur notification jari hoga. Exempt generally matlab generally exempt kar denge, sabke liye exempt kar denge. Either absolutely or subject to such conditions as may be specified. Ya to absolute exemption hoga कि हाँ मिल्क एग्जेम्प्ट ही है, ठीक है, मिल्क 100% एग्जेम्प्ट है, या फिर कुछ कंडीशंस लगा देंगे कि एग्जेम्पशन सिर्फ 20% का है या 30% का है, या पार्ट एग्जेम्पशन दे दिया, या फिर बोल दिया कि कुछ कंडीशंस होंगी मिल्क आप, जैसे फॉर एग्जांपल कई चीजों में इन्होंने करा हुआ है कि अगर ब्रांडेड हो गई कोई चीज तो उस पर जीएसटी चार्ज हो जाएगा, अगर आप खुला हुआ उसे सेल कर रहे हैं तब उस पर जीएसटी चार्ज नहीं होगा. तो ऐसे कुछ कंडीशंस भी लगा सकते हैं एग्जेम्पशन के लिए. तो अगर वो कंडीशन फॉलो हो गई तो एग्जेम्पशन मिल जाएगा, अगर कंडीशन फॉलो नहीं हुई तो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा. गुड्स और सर्विसेज और बोथ एनी स्पेसिफाइड डिस्क्रिप्शन फ्रॉम होल और एनी पार्ट ऑफ द टैक्स, पूरा टैक्स एग्जेम्प्ट कर सकते हैं या फिर कुछ पार्ट एग्जेम्प्ट कर सकते हैं टैक्स का. इफेक्ट फ्रॉम सच अ डेट एज मे बी स्पेसिफाइड इन सच नोटिफिकेशन, वो नोटिफिकेशन में जो डेट आएगी उस डेट से इफेक्टिव होगा ये रूल कि इस डेट से एग्जेम्पशन है. फॉर एग्जाम्पल मैं आज बोलूं एक नोटिफिकेशन गवर्नमेंट इश्यू कर दे कि 26th मई से या 26th अप्रैल से
ये पर्टिकुलर कमोडिटी एग्जेम्प्ट की जाती है, तो 26 अप्रैल से वो कमोडिटी एग्जेम्प्ट हो जाएगी, ठीक है। चलिए तो एनालिसिस क्या निकल के आया, पहली बात तो ये बता देता हूँ, एग्जेम्पशन हैव बीन डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज, एक होती है जनरल एग्जेम्पशन, एक होती है स्पेशल एग्जेम्पशन। तो जनरल एग्जेम्पशन देख लिया हमने, ये जनरल, सो सेक्शन 11 सबसेक्शन 1 इज टॉकिंग अबाउट जनरल एग्जेम्पशन, सेक्शन 11 सबसेक्शन 2 इज टॉकिंग अबाउट स्पेशल एग्जेम्पशन। ओके, तो जनरल एग्जेम्पशन हमने देख लिया कि होल भी दी जा सकती है, पूरे के पूरे गुड्स पर दे दी, या फिर एक पर्टिकुलर कुछ कंडीशंस लगा दी कि भाई ऐसा होगा तभी एग्जेम्पशन देंगे। अच्छा, जैसे फॉर एग्जांपल 18% टैक्स लग रहा है किसी गुड्स पर या किसी सर्विसेज पर, तो उन्होंने बोल दिया 50% एग्जेम्पशन है, तो अब क्या होगा, सिर्फ 9% टैक्स लगेगा और बाकी का 9% एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो ऐसा भी किया जा सकता है, अभी तक ऐसा कुछ किया नहीं है, एग्जेम्पशन अगर मिली है तो होली मिली है या फिर नहीं मिली, ठीक है। स्पेशल एग्जेम्पशन में क्या है, स्पेशल एग्जेम्पशन में भी यही है कि एक स्पेशल ऑर्डर इशू कर सकती है काउंसिल और उसकी वजह से किसी गुड्स पर या किसी सर्विसेज पर टैक्स लग रहा है तो वो हट जाएगा। ये एक्सेप्शनल नेचर के भी हो सकती है, अगर गवर्नमेंट को लग रहा है कि जनरली तो ये चीजें एग्जेम्प्ट नहीं की जाती, ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन कुछ स्पेशल नेचर पे कुछ ऐसा हो गया, जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी करेंट सिनेरियो चल रहा है, तो हो सकता है गवर्नमेंट कुछ ऐसा स्टेप ले और बोले कि इस पीरियड के लिए जीएसटी एप्लीकेबल नहीं होगा या कुछ, तो वो स्पेशल एग्जेम्पशन में कवर हो जाता है। तो सबसेक्शन 2 बोलता है स्पेशल एग्जेम्पशन। सबसेक्शन 3 क्या बोल रहा है, सबसेक्शन 3 इज सेइंग नोटिफिकेशन कैन बी इशूड फॉर द एग्जेम्पशन, एनालिसिस देखेंगे, नोटिफिकेशन कैन बी इशूड फॉर द एग्जेम्पशन गिवन अंडर क्लॉज 1 एंड 2 अबव। नोटिफिकेशन इशू किया जा सकता है, कोई भी नोटिफिकेशन, क्लैरिफिकेटरी नोटिफिकेशन इशू किया जा सकता है। अब लेट अस से मैंने एक नोटिफिकेशन इशू किया और उसमें मैंने बोल दिया कि मिल्क एग्जेम्प्ट है। अब मार्केट में ये कंफ्यूजन आ गया और मैंने साथ में ये भी बोल दिया कि वीट एग्जेम्प्ट है। वीट एग्जेम्प्ट तो है मैंने बोला, लेकिन मैंने ये भी बोल दिया कि अगर पैक्ड, किसी पैक्ड कंपनी का ब्रांडेड वीट या फ्लोर आएगा, आटा या गेहूं होगा, तो वो एग्जेम्प्ट नहीं होगा और जो खुला हुआ आटा बिकता है या खुला हुआ गेहूं बिकता है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन जब मिल्क की बात की मैंने, तो मैंने मिल्क ये नहीं बताया, मैंने बोला मिल्क एग्जेम्प्ट है। तो अब ये कंफ्यूजन क्रिएट हो गया मार्केट में। लेट अस से फॉर एग्जांपल, मैं हाइपोथेटिकली बात कर रहा हूं, ऐसा हुआ नहीं, बट मैं बता रहा हूं कि लेट अस से मार्केट में एक कंफ्यूजन पैदा हो गया दैट वीट के केस में उन्होंने ब्रांडेड और अनब्रांडेड, पैक्ड और अनपैक्ड के लिए डिस्टिंग्विश किया कि पैक्ड वाला जो है वो उस पर जीएसटी लगेगा और जो खुला हुआ है वीट या फिर आटा जो खुला हुआ है फ्लोर, उस पर जीएसटी नहीं लगेगा। क्या ऐसा मिल्क के केस में भी है या नहीं है, ये कंफ्यूजन मार्केट में क्रिएट हो गया और कुछ लोगों ने क्वेरी भेजी डिपार्टमेंट को या काउंसिल को कि दैट वी हैव सच एंड सच क्वेरी, सो द गवर्नमेंट, द डिपार्टमेंट इज गोइंग टू इशू अ नोटिफिकेशन उसे क्लैरिफाई करने के लिए कि भाई हमने जो एग्जेम्पशन दी है मिल्क को वो सारी कैटेगरी ऑफ मिल्क को दी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप खुला हुआ मिल्क डेयरी से लेकर आते हैं वो भी एग्जेम्प्ट है, अगर अमूल का पैक्ड मिल्क आता है वो भी एग्जेम्प्ट है। So, this clarification is will be given by the government. So, section subsection 3 क्या बोल रहा है? Notification can be issued for the exemption given under order clause 1 and clause B above. Notification दे सकते हैं कोई, जैसे exempt किया मैंने milk को 1st January 2020 को, मैं notification 15th Feb को भी दे सकता हूँ, आज भी दे सकता हूँ, जो मैंने exemption दिया था 1st January को। लेकिन main मुद्दे की बात पता है क्या है? अगली line जो लिखी है वो है, The effect of the notification will be retrospective. ये बोल रहा है कि वो जो notification बाद में आई है, उसका effect ऐसा माना जाएगा कि वो हमेशा से थी। मतलब जब आपने exemption दी थी, तब से ही वो notification है। मतलब ऐसा माना जाएगा, law ये मान के चलेगा कि कोई confusion था ही नहीं। उस notification का effect ये रहेगा कि 1st January से ही वो notification आ चुकी थी और वो 1st January से ही effect में है, भले ही वो नोटिफिकेशन बाद में क्यों ना आई हो। तो लेटेस्ट से किसी ने किसी कंफ्यूजन के हिसाब से, किसी उन्हें कुछ समझ नहीं आया किसी को और उसने उस नोटिफिकेशन, जो एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन थी, उसको फॉलो नहीं किया, तो गवर्नमेंट तो यही मानेगी कि हमने क्लैरिफिकेशन पहले से ही दे दिया था। सो द इफेक्ट ऑफ दैट नोटिफिकेशन इज गोइंग टू बी फ्रॉम द डेट ऑफ एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन, राइट। जब एग्जेम्पशन का नोटिफिकेशन आया होगा 1st जनवरी को, ये जो क्लैरिफिकेटरी नोटिफिकेशन है जो 15th जैन को या फिर 15th फेब को या 15th मार्च को इशू हुई है,
ये ऐसा माना जाएगा कि हमने पहले ही दे दी थी, ठीक है, मतलब कोई कंफ्यूजन मार्केट में था ही नहीं, ऐसा गवर्नमेंट मान के चली। चलिए, ऐसा गवर्नमेंट क्यों करती है? सो दैट कोई भी कंफ्यूजन हो या कोई भी किसी ने टैक्स पे नहीं किया हो, तो गवर्नमेंट बोलती है कि सी अकॉर्डिंग टू लॉ ये नोटिफिकेशन, ये क्लैरिफिकेशन पहले ही आ गया था, तो आपको टैक्स देना पड़ता जरूरी है। चलिए, हम अब ये तो हमने लॉ की बात की, सेक्शन 11 की बात की जिसके पावर टू ग्रांट एग्जेम्पशन था। अब इसके बाद हम वेरियस नोटिफिकेशंस देखेंगे। बहुत सारे नोटिफिकेशंस आए। एक मेगा एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन है, एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन नंबर 12/2017। ये मेगा एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन बोला जाता है इसे, क्योंकि इसमें ही सारे बहुत सारे 90-100 एग्जेम्पशंस दिए गए हैं। एग्जेम्पशंस बहुत सारे हैं, बट आई हैव ट्राई टू कंबाइन इट, मैंने उनको ग्रुपिंग करने की कोशिश की है कि अगर फॉर एग्जाम्पल एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट की बात कर रहे हैं तो उसके नोटिफिकेशंस में सीरियल नंबर अलग अलग हैं, तो मैंने उनको ग्रुप कर दिया साथ में, सो दैट इट बिकम्स इजी फॉर अस टू अंडरस्टैंड। सो लेट अस डील विद फर्स्ट सेट ऑफ एग्जेम्पशंस, चैरिटेबल एक्टिविटीज। तो गवर्नमेंट, मैं एक बार फिर क्लियर कर देता हूँ, जो भी गुड्स या जो भी सर्विसेज काउंसिल नोटिफिकेशन के द्वारा एग्जेम्प्ट कर देती है उन पर टैक्स कलेक्ट नहीं किया जाएगा। अगर मिल्क को एग्जेम्प्ट कर दिया, आज प्लास्टिक बॉटल है उस पर लेट इट से 5% या फिर 12% टैक्स लगता है, और गवर्नमेंट ने कल उसे एग्जेम्प्ट कर दिया, तो उस इफेक्टिव डेट से उस पर टैक्स चार्ज नहीं कर सकता, कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन उस पर टैक्स चार्ज नहीं करेगा, ठीक है। चलिए, तो अब देखते हैं कौन कौन सी ऐसी एक्टिविटीज हैं, कौन कौन से ऐसे गुड्स हैं या कौन सी ऐसी सर्विसेज हैं जिनको गवर्नमेंट ने एग्जेम्प्ट कर दिया है। आइए, फर्स्ट वील टॉक अबाउट चैरिटेबल एक्टिविटीज। कुछ चैरिटेबल एक्टिविटीज हैं जिनको गवर्नमेंट ने, डिपार्टमेंट ने एग्जेम्प्ट कर दिया है। लेट अस सी व्हाट ऑल एक्टिविटीज आर देयर। सीरियल नंबर 1, ये जो सीरियल नंबर मैंने दिया है ये आपका ओरिजिनल नोटिफिकेशन का सीरियल नंबर है, ठीक है, तो ये कभी 1 होगा, कभी 10 होगा, कभी 15 होगा, वो मैंने एक ही ग्रुप कर दिया है। सो लेट सी, सर्विसेज बाय एन एंटिटी रजिस्टर्ड अंडर सेक्शन 12AA ऑफ इनकम टैक्स एक्ट 1961 बाय वे ऑफ चैरिटेबल एक्टिविटीज। तो यहाँ पर उन्होंने सिर्फ इतना लिखा कि जो एंटिटीज इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 12AA में रजिस्टर हो गई हैं और जो चैरिटेबल एक्टिविटीज कंडक्ट करती हैं, वो जो भी सर्विसेज देंगी वो एग्जेम्प्ट होंगी। मैं रिपीट करता हूं, कोई भी ऐसा बिजनेस एंटिटी जो इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 12AA में रजिस्टर हो जाता है, अपने आप को उसमें रजिस्टर करा लेता है और वो चैरिटेबल एक्टिविटीज कंडक्ट करता है, उसकी जितनी भी एक्टिविटीज, जो भी सर्विसेज वो लोगों को प्रोवाइड करेगा, वो एग्जेम्प्ट मानी जाएगी फॉर द पर्पस ऑफ जीएसटी। अब सर ये क्या बात हुई, इनकम टैक्स एक्ट में अगर उस सेक्शन में रजिस्टर हुआ तो यहां उसको एग्जेम्प्शन दिया जा रहा है, बिल्कुल। तो अब थोड़ा समझते हैं कि 12AA है क्या, 12AA का बैकग्राउंड क्या है, तब आपको क्लियर हो जाएगा। इनकम टैक्स एक्ट में, हम डिटेल में जब इनकम टैक्स पढ़ेंगे तब उसमें डिटेल में ये डिस्कस होगा, बट मैं आपको वैसे बता देता हूं, सेक्शन 12AA इज फॉर चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस। फॉर एग्जांपल, मैं कोई चैरिटी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन चला रहा हूँ, एक तो होता है बिजनेस एक्टिविटीज कंडक्ट करना बिजनेस के लिए, बिजनेस का मोटिव होता है प्रॉफिट अर्न करना। कुछ होते हैं NPOs, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन या नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, तो ये सारी ऑर्गेनाइजेशन जो होती हैं वो इनकम टैक्स एक्ट के 12AA में रजिस्ट्रेशन लेती हैं। 12AA में रजिस्ट्रेशन लेने से, हम डिटेल में डिस्कस करेंगे बट अभी आपको मैं ओवरव्यू दे देता हूँ, 12AA में रजिस्ट्रेशन लेने से उनकी जो भी इनकम होती है वो एग्जेम्प्ट हो जाती है इनकम टैक्स से भी। कुछ कंडीशंस होती हैं, पूरी इनकम एग्जेम्प्ट नहीं होती, कुछ इनकम रह जाती है, या फिर उसके साथ बहुत सारी कंडीशन अटैच होती हैं कि आपको ये पैसा ऐसे ऐसे खर्च करना पड़ेगा तभी जाके एग्जेम्प्शन मिलेगा, तो वो कंडीशंस हम डिटेल में वहां पर बात करेंगे, बट मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ, एक ऊपर ऊपर से बता देता हूँ कि जो भी एंटिटी 12AA में रजिस्टर हो जाती है उसे 80-90% उसकी इनकम एग्जेम्प्ट हो जाती है, राइट, 80-90% उसकी इनकम एग्जेम्प्ट हो जाती है, कई बार 100% भी हो जाती है, कई बार कम भी रहती है, तो उनकी इनकम एग्जेम्प्ट हो जाती है फ्रॉम इनकम टैक्स, ठीक है। कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो लिस्ट इनकम टैक्स एक्ट में दी हुई है कि अगर आप ये एक्टिविटीज कंडक्ट कर रहे हो तभी आपको ये बेनिफिट मिलेगा। तो ऐसा नहीं कोई कुछ भी एक्टिविटी कंडक्ट कर रहा है
और चैरिटी के नाम पर वो एग्जेम्पशन क्लेम करता है, तो वो कुछ स्पेसिफिक सर्विसेज ही हैं जो आप प्रोवाइड करोगे तभी आपको एग्जेम्पशन मिलता है. ओके, फॉर एग्जाम्पल जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, आपका स्कूल, आपका कॉलेज, जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, ये एज चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन ही रजिस्टर्ड होते हैं इनकम टैक्स में. ठीक है, कोई कोई भी टेम्पल होता है, कोई भी टेम्पल का ट्रस्ट होता है, तो वो सारे एज अ चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड होते हैं इनकम टैक्स में. आपने जैसे देखा है बहुत बड़े बड़े ट्रस्ट हैं, फॉर एग्जाम्पल आपका जो कोई भी टेम्पल होता है, हम अपने टेम्पल्स की बात करें या फिर बाहर अपने जो बड़े बड़े ट्रस्ट हैं, बालाजी ट्रस्ट, ये सारे, सो दीज ऑल आर रजिस्टर्ड अंडर इनकम टैक्स एज अ चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन. आप कई ओल्ड एज होम्स होते हैं, ओल्ड एज होम्स होते हैं या फिर कुछ ऐसी चैरिटीज होती हैं जो कुछ डिफरेंटली एबल्ड लोगों को ट्रीट करती हैं, ट्रीटमेंट करती हैं या फिर उनके लिए होम्स देती हैं, तो इस टाइप की जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, दे आर ऑल रजिस्टर्ड अंडर दिस एक्ट, दिस सेक्शन ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. तो वो बोल रहे हैं जो भी ऑर्गेनाइजेशन इनकम टैक्स एक्ट के 12AA में रजिस्टर्ड हैं, सो मतलब यहाँ पर जीएसटी का एग्जेम्पशन लेने के लिए कंडीशन क्या हो गई, इनकम टैक्स एक्ट के उस सेक्शन में आपको रजिस्टर्ड होना पड़ेगा. तो मतलब बेसिकली आप चैरिटी के लिए रजिस्टर्ड हो और चैरिटी वाला काम कर रहे हैं. ठीक है, यहाँ पर लास्ट में ये लाइन लिख ली, बाय वे ऑफ चैरिटेबल एक्टिविटीज. तो जीएसटी ने बोल दिया कि अब आप जो चैरिटेबल एक्टिविटीज करोगे उन्हीं पर एग्जेम्पशन मिलेगी. तो एनालिसिस में देखते हैं इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, कि एंटिटी रजिस्टर्ड होनी चाहिए 12AA में ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. मान लीजिए कोई एंटिटी ऐसी है जो एक्टिविटी तो वही कर रही है जो हमने यहां पर बोला, ठीक है, एक्टिविटी तो वो कंडक्ट कर रही है, चैरिटेबल एक्टिविटी कंडक्ट कर रही है, लेकिन वो इनकम टैक्स एक्ट के 12AA में रजिस्टर्ड नहीं है, तो क्या जीएसटी से उसको एग्जेम्पशन मिलेगी? नहीं मिलेगी. क्यों? क्योंकि यहां पर सबसे पहली कंडीशन क्या है, यू हैव टू बी रजिस्टर्ड अंडर 12AA ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. एंड प्लस कंडीशन क्या लगा दी यहां पर देखेंगे, ओनली चैरिटेबल एक्टिविटीज आर एग्जेम्प्टेड विच आर एज फॉलोज. तो कुछ चैरिटेबल एक्टिविटीज ही बोला गया है जो एग्जेम्प्ट होंगी, कुछ चैरिटेबल एक्टिविटीज ही बोला गया है जो एग्जेम्प्ट होंगी. देखते हैं वो कौन सी एक्टिविटीज हैं. फर्स्ट, पब्लिक हेल्थ सर्विसेज. पब्लिक के लिए हेल्थ सर्विसेज आप प्रोवाइड कर रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल आप पब्लिक अवेयरनेस बढ़ा रहे हो कुछ पर्टिकुलर डिसीजेस को लेके, या फिर आप लोगों को हेल्थ केयर फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रहे हो, तो वो बाय अ चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन. आपने देखा है कई ऑर्गेनाइजेशन होती हैं वो लोगों का फ्री में दे डू ब्लड टेस्ट कराते हैं, वो शुगर टेस्ट कराते हैं, ब्लड शुगर टेस्ट कराते हैं, तो इस टाइप के आपने देखा होगा कुछ फेयर लगते हैं या ट्रस्ट होते हैं जो फ्री में हर संडे को या फिर हर मंथली एक कैंप सेटअप करते हैं, और वो लोगों का वहां पर फ्री ब्लड शुगर टेस्ट करते हैं या फिर फ्री कुछ आई चेकअप कराते हैं, तो इस टाइप के ट्रस्ट होते हैं. तो ये सारी एक्टिविटीज, पहली बात तो वो कुछ फीस चार्ज करते नहीं है, लेकिन अगर कोई नॉमिनल फीस वो चार्ज करते भी हैं, लेट अस से एक छोटी सी 10 रुपए, 15 रुपए या 50 रुपए या 100 रुपीज वो फीस चार्ज कर भी रहे हैं, तो उस पर जीएसटी नहीं लगता. ठीक है, तो कंडीशन क्या हुई, सबसे पहली यू हैव टू बी रजिस्टर्ड अंडर इनकम टैक्स एक्ट 12AA सेक्शन, देन यू हैव टू प्रोवाइड दीज सर्विसेज ओनली. अगर इसके अलावा आप रजिस्टर्ड हो और इसके अलावा कोई सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो, बॉस, एग्जेम्पशन नहीं है आपके लिए. तो इसको ऐसे समझना है कि वहां सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो जानी चाहिए तभी एग्जेम्पशन मिलेगा बॉस. ठीक, सो 12AA में रजिस्टर्ड हो गए और चैरिटेबल एक्टिविटीज, पब्लिक हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं साहब. अगला, एडवांसमेंट ऑफ रिलीजन, स्पिरिचुअलिटी या फिर योगा. तो अगर कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो इनकम टैक्स एक्ट के 12AA में रजिस्टर्ड है और वो रिलीजन प्रमोट कर रही है, एडवांसमेंट ऑफ रिलीजन कर रही है, अपना रिलीजन आगे बढ़ा रहे हैं, स्पिरिचुअलिटी को आगे बढ़ा रहे हैं या फिर योगा योगा सिखा रहे हैं लोगों को, तो उस पर जीएसटी चार्ज नहीं होगा सर. एडवांसमेंट ऑफ एजुकेशनल प्रोग्राम्स, कुछ लोगों को एजुकेट कर रहे हैं जाके, तो इस टाइप के एक्टिविटीज होंगी, उस पर भी जीएसटी चार्ज नहीं होगा. प्रिवेंशन ऑफ एनवायरमेंट, मतलब एनवायरमेंट को हार्म होने से बचा रहे हैं. कई आपने देखा है कई एक्टिविटीज हैं, कई ऑर्गेनाइजेशन हैं, वो लोग क्या करते हैं, इन्वायरमेंट के लिए काम करते हैं कि आप प्लास्टिक का यूज मत कीजिए, या फिर वो कई जगह जाकर बीचेस हो गए या फिर आपकी रोड्स हो गई, वहां पर जो भी वेस्ट होता है वो साफ करते हैं, या फिर आपके फॉरेस्ट हैं, आपकी वाइल्ड लाइफ है, उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं कि उनको लोग हार्म ना करें. तो इस टाइप की जो ऑर्गेनाइजेशन हैं जो ये सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं, उनकी भी जो एक्टिविटीज वो देते हैं, दोज आर ऑल्सो एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी. देखते हैं अगला अगला पार्ट क्या बोलता है, बहुत लंबा है, इसे हम
एनालिसिस से ही पढ़ते हैं। ये एंट्री नंबर, ये देखेंगे सीरियल नंबर 60 है, सो एंट्री नंबर 60 है, बट ये इसके साथ मैंने क्लब कर दिया, क्यों? क्योंकि ये यहाँ पर ही फिट बैठ रहा है, जो हम बात कर रहे हैं उसी के आगे ये कंडक्ट मतलब कंटिन्यूएंस में है। देखते हैं अगला पॉइंट, फॉलोइंग सर्विसेज आर एग्जेम्प्ट। ये कुछ सर्विसेज हैं पर्टिकुलर, वो एग्जेम्प्ट है, क्या? कंडक्टिंग रिलीजियस सेरेमनी, कोई भी रिलीजियस सेरेमनी अगर आप कंडक्ट करवाते हो, कोई आप पंडित जी को बुला के बोलते हैं कि पंडित जी ये पूजा करानी है हमें, या इस टाइप की रिलीजियस सेरेमनी करानी है, सो दैट इज एग्जेम्प्ट, दैट इज एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी। अच्छा, ये पॉइंट अलग है ऊपर वाले पॉइंट से, प्लीज डू नॉट कंफ्यूज कि इन लोगों को भी 12AA में रजिस्टर होना पड़ेगा। नो, जैसे ही कलर चेंज होगा द पॉइंट इज डिफरेंट, दिस पॉइंट इज डिफरेंट, राइट? दिस इज एंट्री नंबर 60। सो ओनली दीज सर्विसेज आर एग्जेम्प्ट, इनको अलग से एग्जेम्प्ट किया गया है। मैंने यहां पर क्यों रखा, क्योंकि थोड़ा बहुत इससे रिलेटेड था इसलिए। कंडक्टिंग रिलीजियस सेरेमनी, कोई भी पूजा पाठ कराना है आपको धर्म से रिलेटेड या कैसे भी, एग्जेम्प्ट, कोई दिक्कत नहीं है। कोई पंडित जी अगर आपसे 10,000 रुपए की दक्षिणा लेते हैं, 50,000, 1,00,000 रुपए भी लेते हैं, उस पर वो जीएसटी चार्ज नहीं करेंगे। अगर चार्ज करें तो उनको बता देना, पंडित जी आपकी सर्विसेज तो एग्जेम्प्ट है, ठीक है? अगला देखते हैं, रेंटिंग ऑफ प्रेसिंग्स ऑफ जनरल फॉर जनरल पब्लिक ओन्ड और मैनेज्ड बाय सच इंस्टीट्यूशंस। कह रहे अगर कोई ट्रस्ट है या कोई ऑर्गेनाइजेशन है, सच इंस्टीट्यूशन, अब सच इंस्टीट्यूशन देख लेते हैं, 12AA में रजिस्टर्ड है, 1023C में रजिस्टर्ड है, 1023BBA में रजिस्टर्ड है ऑफ इनकम टैक्स एक्ट। अब सर ये 12AA तो आपने बता दिया, अब ये दोनों क्या है? ये भी इनके जैसे ही मिलते जुलते सेक्शन है, ये और ज्यादा बड़े सेक्शन है 12AA से, ये और ज्यादा बड़ी एग्जेम्पशन देते हैं इनकम टैक्स एक्ट में, जब हम पढ़ेंगे तब हम देखेंगे। बट अभी आप ये मान लीजिए ये सारे तीनों सेक्शंस किसके हैं, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस के सेक्शन है, जिनको इनकम टैक्स से एग्जेम्पशन मिली हुई है, तो ये उनकी बात कर रहा है। सिर्फ सेकंड पॉइंट क्या बोल रहा है, सिर्फ वो इंस्टीट्यूशंस जो ऐसे इनमें रजिस्टर्ड हैं उनका, जैसे फॉर एग्जाम्पल हम कुछ टेम्पल्स हैं जो आपने देखे होंगे आपके लोकली, बहुत बड़े बड़े टेम्पल्स हैं, उन्होंने हॉल्स भी बना लिए हैं, बहुत एक ओपन ग्राउंड वाला एरिया है, वहां पर कुछ ना कुछ एक्टिविटीज कंडक्ट होती रहती हैं, वो कई बार उनको रेंट पर भी देते रहते हैं हॉल्स या कुछ इस टाइप की चीजें, वो रेंट पर दे देते हैं। तो रेंटिंग ऑफ प्रॉपर्टी हो गया, और रेंटिंग ऑफ प्रॉपर्टी है, कई बार वो वहां पे फेयर वगैरह भी लग जाता है, जहां पर बहुत सारे लोग आके कुछ प्रसाद बेच रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, या फिर कुछ एक्टिविटीज कंडक्ट कर रहे हैं, कुछ और चीजें बेच रहे हैं, सो दे टाइम टू टाइम गिव दीज पर्टिकुलर हॉल्स या फिर इस टाइप की चीजें वो रेंट पर देते हैं, जो बड़े बड़े ट्रस्ट होते हैं। अब मैं ट्रस्ट की बात कर रहा हूँ तो मैं इसमें रिलीजियस ट्रस्ट भी ले रहा हूँ, जो टेम्पल्स होते हैं उनके पास जो लैंड या जो एरिया होता है। मैं यहाँ पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की बात कर रहा हूँ, आपने देखा होगा कई बार कई कॉलेजेस होते हैं उनके बड़े बड़े एम्फीथिएटर्स होते हैं, बड़े बड़े हॉल्स होते हैं, तो उसको वो क्या करते हैं, वो कई बार कुछ फंक्शन होता है तो उसको रेंट पर दे देते हैं, या कुछ बहुत बड़ा गार्डन है तो उसको रेंट पर दे देते हैं। तो ये बोल रहे हैं रेंटिंग ऑफ प्रेसिंक्स, प्रेसिंक्स मतलब एरिया, रेंटिंग ऑफ प्रेसिंक्स फॉर जनरल पब्लिक, जनरल पब्लिक को दे रहे हैं, अपने लोगों को नहीं, जनरल पब्लिक को दे रहे हैं, ओन्ड और मैनेज बाय सच इंस्टीट्यूशंस, या तो वो उसे ओन कर रहे हैं या मैनेज कर रहे हैं। तो अगर वो ऐसा है कि कोई इंस्टीट्यूशन, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन अपनी स्पेस किसी जनरल पब्लिक को दे रहा है रेंट पर, तो वो भी एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए, पर्पस क्या है उसका, उसकी बात नहीं की, ठीक है, लेकिन लेकिन यहां पर कुछ एक एक्सेप्शन डाल दिया, ये देखेंगे, लाइन ध्यान से पढ़ेंगे, बट द फॉलोइंग अंडर क्लॉज 2 विल नॉट बी एग्जेम्प्ट। क्लॉज 2, सिर्फ क्लॉज 2 की बात कर रहा है दोस्तों, क्लॉज 1 की बात नहीं कर रहा। तो यहां पर क्या बोला कि रेंटिंग जो होगी इन प्रेसिंग्स की वो एग्जेम्प्ट है, लेकिन फिर नीचे एक प्रोविजो डाल दिया, क्या? ओनली फॉलोइंग विल बी एग्जेम्प्ट। यहां पर क्या लिखा है, बट फॉलोइंग अंडर क्लॉज विल नॉट बी, मतलब जो अब हम बात करेंगे वो एग्जेम्प्ट नहीं होगा। क्या एग्जेम्प्ट नहीं होगा? अगर आपने कोई रूम रेंट पर दिया है और उसका रूम का रेंट आपने 1,000 रुपए से ज्यादा चार्ज किया है जनरल पब्लिक से पर डे आपने उसको रूम का रेंट 1,000 रुपए से ज्यादा चार्ज किया है, तब वो एग्जेम्प्ट नहीं होगा। मतलब लेट अस सपोज एक टेम्पल है, एक रिलीजियस ट्रस्ट है, उसके कुछ रूम्स बने हुए हैं, वहां पर एक प्रोग्राम उन्होंने कंडक्ट कराया
और उन्होंने जनरल पब्लिक को बोला अगर आप चाहें तो आके यहाँ रुक भी सकते हैं, हमारे पास रूम की भी फैसिलिटी है। जनरल पब्लिक ने जब पूछा कि उसका किराया क्या है, तो उन्होंने बोला नॉमिनल किराया है 500 रुपीज़ पर रूम का है। तो अगर 500 रुपीज़ पर रूम का टैरिफ है तो वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा ऊपर वाले क्लॉज के हिसाब से। लेकिन अगर आपने बोला कि टैरिफ हमारा 1100 रुपये है, 1100 है, या 1001 रुपये है, या 1000 रुपये भी है, तो बॉस उस पर जीएसटी लग जाएगा। ठीक है, तो यहां पर ऊपर क्या किया, लॉ को देखेंगे कैसे बनाया है। ऊपर बोला कि बॉस अगर रिलीजियस इंस्टीट्यूशन या कोई भी ऐसा इंस्टीट्यूशन जो इसमें रजिस्टर्ड है वो अपनी जगह किराए पे देता है तो वो एग्जेम्प्ट है। लेकिन ये एग्जेम्प्ट नहीं होगा। क्या क्या एग्जेम्प्ट नहीं होगा, अगर रूम किराए पे दिया है और 1000 रुपये से ज्यादा एक दिन का लिया तो एग्जेम्प्ट नहीं होगा। ठीक है, अगला देखते हैं, रेंटिंग ऑफ प्रिमाइसेस हॉल ओपन एरिया। अगर ओपन एरिया है, बड़ा सा हॉल है, या फिर प्रिमाइसेस आपने रेंट पे दिया और आप उसका किराया, उसका रेंट एक दिन का 10,000 रुपये या उससे ज्यादा का दे रहे हो, इक्वल टू और मोर देन है, दोस्तों ध्यान रखना हर क्लॉज में इक्वल टू और मोर देन है। तो अगर या तो आपने 10,000 लिया या 10,000 से ज्यादा लिया, उस केस में एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। 10,000 या उससे ज्यादा का अगर आपने किराया लिया ओपन एरिया का, तो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। अगर आप 9,000 रुपये चार्ज कर रहे हो पर डे, एग्जेम्प्ट। 9,999 चार्ज कर रहे हो, एग्जेम्प्ट। आप 10,000 चार्ज कर रहे हो, टैक्सेबल। सर वो रजिस्टर्ड है, होने दो, टैक्स लग जाएगा। ठीक है, अगला देखते हैं, यहां पर हमने रूम की बात की, यहां पर हमने ओपन एरिया या हॉल या प्रीमाइसेस की बात की। अब हम बात कर रहे हैं रेंटिंग ऑफ शॉप्स या फिर अदर स्पेसेस फॉर बिजनेस एंड कॉमर्स। अगर कुछ शॉप्स वगैरह बनी हुई है, यहाँ तो हमने रेजिडेंशियल की बात कर ली, फिर हमने ओपन एरिया की बात कर ली, अब हम शॉप्स की बात कर रहे हैं। अगर शॉप्स या कुछ इस टाइप के स्पेसेस हैं जो कि बिजनेस या कॉमर्स के लिए आपने रेंट पर दे दिए और उसका आपने 10,000 रुपये महीना, 10,000 रुपीज पर मंथ या उससे ज्यादा रेंट चार्ज किया, तो क्या होगा बॉस, वो भी टैक्सेबल हो जाएगा, एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। तो एग्जेम्पशन की लिमिट क्या है बॉस, जैसा कि हमने सेक्शन 11 में देखा था, उसने कहा था या तो टोटल एग्जेम्पशन दे दिया जाएगा या कुछ कंडीशंस लगा दी जाएंगी। तो ये कंडीशंस लगा दी कि रूम अगर आप रेंट पर देंगे तो एग्जेम्प्ट तो है, बट ओनली वेन द टैरिफ इज लेस देन 1,000 रुपीज। इफ द टैरिफ इज इक्वल टू 1,000 रुपीज और मोर देन 1,000 रुपीज, द एग्जेम्पशन इज नॉट अवेलेबल फॉर यू। राइट, चलिए। सो हमने मैंने यहां पर वही चीज बोल्ड की है जो इंपॉर्टेंट है। तो पहला रेंटिंग ऑफ रूम हो गया, सबके लिए अलग अलग लिमिट है, फिर रेंटिंग ऑफ प्रीमाइसेस या फिर ओपन हॉल एरिया हो गया, फिर या फिर नेक्स्ट में आपका रेंटिंग ऑफ शॉप या अदर स्पेसेस हो गया फॉर बिजनेस एंड कॉमर्स। चलिए आगे चलते हैं, अब अगला पॉइंट आ जाएगा। अगला पॉइंट क्या बोल रहा है, ये नेक्स्ट पॉइंट है, ये ऊपर पॉइंट से क्लब नहीं है, इसका सीरियल नंबर यहाँ मिस हो गया है, सॉरी। तो ये नेक्स्ट पॉइंट है, दिस इज ऑल्सो रिलेटेड टू रिलीजियस और चैरिटेबल पर्पस ओनली। तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है, सर्विसेज बाय अ स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन इन रिस्पेक्ट ऑफ रिलीजियस पिलग्रिमेज। पिलग्रिमेज क्या होते हैं, तीर्थ स्थान जो होते हैं उनकी बात कर रहे हैं, फैसिलिटेटेड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडर बायलेटरल अग्रीमेंट। तो कुछ ऐसा बायलेटरल अग्रीमेंट हुआ, बायलेटरल मीन्स दो पार्टीज ने आपसी सहमति से एक एग्रीमेंट पे पहुंचे हैं। तो इस टाइप का कुछ अगर रिलीजियस पिलग्रिमेज के लिए गवर्नमेंट कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है जो सर्विसेज प्रोवाइड करती है, आपको वहां के दर्शन कराती है या फिर आपको वहां ले जाती है, सो दो सर्विसेज आर एग्जेम्प्ट। अब पिलग्रिमेज कौन से हैं, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन से, ये यहाँ नहीं दिया, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ भी अगर जैसे हम इस क्लॉज की बात करें ना, तो यहाँ पर क्या लिखा है, बाय वे ऑफ चैरिटेबल एक्टिविटीज। अब चैरिटेबल एक्टिविटीज, मैंने यहाँ पर तीन चार चैरिटेबल एक्टिविटीज लिख दी है, क्या मैंने अपने मन से लिख दी, नो। सो इन द एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन, यहाँ पर जो ऊपर क्लॉज है उसमें सिर्फ इतनी बात की गई है, उसके बाद नीचे जाके जब ये सारी एंट्रीज खत्म हो गई, तब नीचे जाके डेफिनेशन दे दी कि चैरिटेबल एक्टिविटीज की डेफिनेशन इस नोटिफिकेशन के लिए क्या होगी, तो वहां पर उन्होंने डिफाइन कर दिया। सो आई हैव पिक्ड दोज पर्टिकुलर एक्टिविटीज फ्रॉम देयर, राइट। चलिए, तो ऐसे ही यहाँ पर ये जो दो कमिटी है ये नीचे दी हुई है, स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन को उन्होंने डिफाइन किया, स्पेसिफाइड ऑर्गेनाइजेशन को नीचे उन्होंने डिफाइन किया हुआ है, तो मैंने वहां से ली है। सर्विसेज बाय कुमाऊं मंडलम विकास निगम लिमिटेड, ये दो कमिटीज हैं बेसिकली जो आपको तीर्थ स्थल की दर्शन कराते हैं,
सो ये जो आपसे पैसा चार्ज करते हैं, बहुत नॉमिनल फीस जो भी चार्ज करते हैं, दैट इज गोइंग टू बी एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी बाय द पावर ऑफ दिस नोटिफिकेशन. ऑल राइट, तो हमें दो याद करने हैं. एक कमिटी हज के लिए बनी हुई है, जो एक और कम्युनिटी है हमारी मुस्लिम कम्युनिटी, उनके लिए हज यात्रा आपने सुना ही होगा. सो फॉर दैट देयर इज अ पर्टिकुलर कमिटी व्हिच इज फॉर्म्ड. तो अगर वो कोई फीस चार्ज करती है, इट इज एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी. नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है. सर्विसेज बाय ट्रेनिंग और कोचिंग. अब यहां देखेंगे क्या मैंने बोल्ड किया हुआ है. ट्रेनिंग और कोचिंग सर्विसेज किस चीज के लिए. रिक्रिएशनल एक्टिविटीज. रिक्रिएशनल एक्टिविटीज मतलब आर्ट कल्चर या इन सब से रिलेटेड कोई एक्टिविटीज है, उसके बिहाफ पर आप कोई कोचिंग प्रोवाइड करते हैं या ट्रेनिंग देते हैं लोगों को. या तो वो आर्ट कल्चर से रिलेटेड हो या फिर वो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो. तो अगर कोई स्पोर्ट्स ट्रेनिंग भी दे रहा है आपको, या फिर कोई आर्ट पेंटिंग की सर्विसेज दे रहा है, कोई आपको बोल रहा है पेंटिंग क्लासेस ज्वाइन कर लो, कुछ कल्चरल एक्टिविटीज है, डांस क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए, तो वो सारी एक्टिविटीज एग्जेम्प्ट है. कोई स्पोर्ट्स की सर्विसेज दे रहा है, कोई आपसे आप जाते हैं कहीं पर समर कैंप वगैरह होता है, या फिर कोई प्रोफेशनल लेवल पे कोई स्पोर्ट्स खेलता है, तो अगर वो आपको ट्रेनिंग या कोचिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं इन रिलेशन टू अ स्पोर्ट, अ पर्टिकुलर स्पोर्ट, तो वो दैट विल बी एक्सेम्प्ट. बट कंडीशन क्या लगा दी, बाय 12AA एंटिटीज. मतलब क्या है कहने का, कि वो एंटिटी जो आपको सर्विस प्रोवाइड कर रही है इन रिलेशन टू आर्ट कल्चर या फिर स्पोर्ट्स, वो एंटिटी 12AA में रजिस्टर्ड होनी चाहिए. Only when these entities are registered under 12AA and providing you such services, it will be exempt from GST. ठीक है, बात क्लियर है. तो देखते हैं हमने क्या क्या देखा चैरिटेबल में. सबसे पहले देखा कि चैरिटेबल में रजिस्टर्ड होना चाहिए 12AA में, और ये सर्विसेज प्रोवाइड कराएगा तो एग्जेम्प्ट होंगी. क्वांटम से मतलब नहीं है, 10 करोड़ की भी 50 करोड़ की भी प्रोवाइड कर सकते हैं, दे विल बी कम्प्लीटली एग्जेम्प्ट. राइट, पब्लिक हेल्थ केयर सर्विसेज, एडवांसमेंट ऑफ रिलीजन स्पिरिचुअलिटी एंड योगा, एडवांसमेंट ऑफ एजुकेशनल प्रोग्राम्स, प्रिवेंशन ऑफ एनवायरमेंट. अगला हमने बात की, रिलीजियस सेरेमनी कोई कंडक्ट करवाते हैं, दैट विल बी टोटली एग्जेम्प्ट. फिर हमने बात की कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस बोलते हैं इनको. ठीक है, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अपनी जगह किराए पर दे रही हैं, जो अपने हॉल्स हैं वो किराए पर दे रही हैं, तो वो भी एग्जेम्प्ट होगा. लेकिन उन्होंने बोल दिया, एक कैप लगा दिया, कि अगर आप ये जनरल पब्लिक के यूज के लिए, आप कह रहे हो ना आप चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन हो, आप चैरिटी करने बैठे हो, तो आप उन्हीं रेट्स पर इनको दो ना. आगे आपका प्रॉफिट मोटिव क्यों है सर, ऐसे तो फ्री में ही देना चाहिए, कुछ चार्ज ही क्यों करते हैं. देखिए सर, आप एक छोटी सी शॉप भी स्टार्ट कर देते हो तो एक्सपेंसेस तो हर चीज से जुड़े हुए. चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, चैरिटी करने बैठी है, लेकिन उसका किराया भी उसको देना है, उसका जो स्टाफ है उसके एक्सपेंसेस भी जुड़े हुए हैं, इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी आएगा, तो वो अपनी पॉकेट से नहीं दे सकता, तो कुछ तो एक चार्ज करेगा. लेकिन इंटेंट क्या है लॉ का, कि एकदम एक्सेप्शनल फीस मत चार्ज करिए. अगर करेंगे तो आप चैरिटी नहीं कर रहे. लॉ ये कह रहा है, अगर या तो छोटी सी फीस चार्ज करिए, हम एग्जेम्प्ट कर देंगे जो रीजनेबल है. लेकिन आप कोई एकदम बहुत ज्यादा बहुत एक्सपोनेंशियल सर्विस फीस चार्ज करोगे या एक्स्ट्रावेगेंट फीस चार्ज करोगे, देन यू आर नॉट डूइंग चैरिटी, तो हम आपको एग्जेम्प्ट नहीं करेंगे. तो ओनली जेन्युइन लोगों के लिए एग्जेम्प्शन है. तो देखते हैं, उन्होंने कहा रेंटिंग ऑफ प्रेसिंग्स तो एग्जेम्प्ट है पूरा, लेकिन ये एग्जेम्प्ट नहीं है. क्या एग्जेम्प्ट नहीं है, अगर रूम का किराया 1000 या उससे ज्यादा हुआ तो एग्जेम्प्ट नहीं है, 1000 से कम हुआ तो एग्जेम्प्ट है. प्रीमाइसेस हॉल या ओपन एरिया रेंट पे दिया, 10,000 रुपए पर डे से ज्यादा या उतना ही किराया हुआ तो एग्जेम्प्ट नहीं है. अगर 10,000 रुपए से कम का किराया है तो एग्जेम्प्ट है. शॉप्स, अदर स्पेसेस, शॉप्स वगैरह हैं कोई, जैसे आप देखते हैं टेंपल्स में शॉप्स वगैरह भी होती हैं, तो वो किन्हीं भी लोगों को उन्होंने रेंट पर दे दी, तो 10,000 रुपीज पर मंथ रीजनेबल है. अगर आप 50,000 रुपए महीना चार्ज करो, बॉस जीएसटी लगेगा, देन यू आर नॉट डूइंग इट फॉर चैरिटेबल पर्पसेस, यू आर डूइंग इट फॉर अर्निंग. राइट, चलिए. अच्छा, इनकम टैक्स में इसका क्या होगा उसकी बात वहां करेंगे, अभी जीएसटी समझिए. नाउ नेक्स्ट, कुछ मैंने आपको बताया तीर्थ स्थल है, पिलग्रिमेज है, रिलीजियस पिलग्रिमेज, वहां पर अगर उस वहां पर जाने के लिए कोई सर्विसेज प्रोवाइड करता है, फीस चार्ज करता है, दैट इज एग्जेम्प्ट. कौन से, हर कोई नहीं. यहाँ पर जो दो कमिटी की बात की है, सिर्फ उनकी एग्जेम्प्ट. ठीक है, तो आपको लगे सर उनको क्यों नहीं एग्जेम्प्ट किया, नहीं किया तो नहीं किया बॉस. ठीक है, तो यहाँ पर जो स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है उन्हीं की बात कर रहे हैं, उन्हें ही एग्जेम्प्ट किया है. चलिए, अगला हमने देखा ट्रेनिंग और कोचिंग सर्विसेज ऑफ रिक्रिएशनल. रिक्रिएशनल कौन सी एक्टिविटीज, आर्ट या कल्चर से रिलेटेड या फिर स्पोर्ट्स से रिलेटेड. राइट,
चलिए सर आगे आ जाते हैं, अगला टॉपिक एजुकेशनल सर्विसेज। अब एजुकेशनल सर्विसेज की बात करते हैं, यहां पर बात की है, एनालिसिस पर आते हैं। अब मैंने इसे यहां पर दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, टू द राइट अगर आप एनालिसिस देखेंगे, सो द सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, सो देयर आर टू टाइप्स, वन एंड टू। बेयर एक्ट आप पढ़ सकते हैं, बट यहां पर दो सर्विसेज हैं। एक तो वो सर्विसेज होंगी जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस आगे लोगों को प्रोवाइड कर रहा है, एंड देयर आर गोइंग टू बी सेकंड टाइप ऑफ सर्विसेज जो लोग एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को प्रोवाइड कर रहे हैं। बात समझेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल एक पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी, पहले मैं बता देता हूँ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में क्या आएंगे। तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में आपके प्री स्कूल आ जाएंगे, जो प्ले ग्रुप वगैरह होता है, स्कूल्स आ जाएंगे हायर सेकेंडरी स्कूल्स तक, सो आपका नर्सरी से लेकर 12th स्टैंडर्ड तक के स्कूल्स इसमें कवर हो जाएंगे, कॉलेजेस इसमें कवर हो जाएंगे, यूनिवर्सिटीज इसमें कवर हो जाएंगे। सो ऑल दीज ऑर्गेनाइजेशंस आर कवर्ड अंडर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस। विल कोचिंग सेंटर्स बी कवर्ड अंडर दिस? नो, प्राइवेट कोचिंग सेंटर्स विल नॉट बी कवर्ड अंडर दिस, ठीक है, स्पेसिफिकली इन्हें मना कर दिया गया। सो वी आर ओनली टॉकिंग अबाउट स्कूल्स, कॉलेजेस एंड दोस टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस, राइट, यूनिवर्सिटीज ऑल्सो। सो सर्विसेज प्रोवाइडेड बाय एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। देखिए ध्यान से, यहां पर अभी सिर्फ इसे वन क्लॉज को हम पढ़ रहे हैं। टू स्टूडेंट्स, मतलब अगर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन अपने स्टूडेंट्स को सर्विस प्रोवाइड करता है, अपनी फैकल्टीज को सर्विस प्रोवाइड करता है या अपने स्टाफ को सर्विस प्रोवाइड करता है, दो सर्विसेज विल बी एग्जेम्प्ट। स्टूडेंट्स को क्या सर्विस प्रोवाइड करते हैं? सर एग्जाम कंडक्ट कराते हैं, स्टूडेंट से एग्जामिनेशन फीस लेते हैं, स्टूडेंट से ट्यूशन फीस लेते हैं, स्टूडेंट से डेवलपमेंट फीस लेते हैं, बहुत टाइप की फीसेस लेते हैं। तो जितनी भी फीस स्टूडेंट देगा, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एक महीने में सर्विस ही तो प्रोवाइड कर रहा है। आपका स्कूल आपको एजुकेशन सर्विस ही तो दे रहा था, आपका कॉलेज आपको एजुकेशनल सर्विस ही तो दे रहा, आपकी यूनिवर्सिटी भी आपको एजुकेशनल सर्विस दे रही है, एंड यू आर पेइंग अ कंसिडरेशन, यू आर पेइंग अ फीस। सो वो आपको जब बिल देता है, रिसीट देता है, उस पर जीएसटी चार्ज नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आप उसके स्टूडेंट हैं। कोई भी सर्विसेज, यहाँ पर सर्विसेज मेंशन नहीं की, कोई भी सर्विसेज जो अपने स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कर रहे हैं, फैकल्टी को कोई सर्विस प्रोवाइड की, जीएसटी नहीं लगेगा। अपने स्टाफ को कोई सर्विस प्रोवाइड की, जीएसटी नहीं, ठीक है। सो किन तीन लोगों की को अगर सर्विस प्रोवाइड की नहीं लगेगा? अपने स्टूडेंट्स को, अपने फैकल्टी को, अपने स्टाफ। अगर कोई इनके अलावा थर्ड आउटसाइड पर्सन आ जाता है और एजुकेशन इंस्टीट्यूशन इज प्रोवाइडिंग सर्विसेज टू दैट थर्ड पर्सन, जीएसटी चार्ज करना पड़ेगा। ऑलराइट, अगला क्या बोला? कंडक्ट ऑफ एंट्रेंस एग्जाम, मतलब एग्जामिनेशन फीस जो होगी वो भी एग्जाम करती। सो सर वो तो स्टूडेंट्स के ही होती है, तो उसे अलग से क्यों लिखा? आप किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के स्टूडेंट तब बनते हो जब आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन का जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसे क्लियर कर लेते हो। तो जब आप एंट्रेंस एग्जाम दे रहे होते हो, तब आप एक तरह से, टेक्निकली बात करी जाए तो आप उस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के स्टूडेंट नहीं कहलाते, राइट? ओनली व्हेन यू बिकम, ओनली व्हेन यू क्लियर द एंट्रेंस एग्जाम, यू बिकम अ स्टूडेंट ऑफ दैट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन। सो पॉइंट क्या है यहां पर? अगर कोई एंट्रेंस एग्जाम भी कंडक्ट कर रहा है कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, वो उसकी भी फीस एग्जेम्प्ट हो जाएगी फ्रॉम जीएसटी, उस पर जीएसटी चार्ज नहीं करेगा। 10,000 रुपए का एंट्रेंस एग्जाम है, कोई जीएसटी नहीं है। 50,000 रुपए का एंट्रेंस एग्जाम है, कोई जीएसटी नहीं है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं, इन्होंने एक ये भी स्टेप लिया। ये तो ऐसी सर्विसेज हो गई जो अभी हमने बात की, दीज आर द सर्विसेज विच हैव बीन प्रोवाइडेड बाय द एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशनल इंस्टीट्यूशन, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन उन्हें सर्विस, कोई सर्विस अगर प्रोवाइड कर रहा है वो ऊपर कवर होते हैं। अब कुछ ऐसी चीजें हैं जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को वो सर्विसेज लेनी भी पड़ती हैं इन ऑर्डर टू प्रोवाइड दोस सर्विसेज, जैसे कि सर बुक्स खरीदनी पड़ेंगी, ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज लेते हैं। एक ट्रांसपोर्टेशन के ट्रांसपोर्टर के पास गए कि बोला कि सर आप हमें 10 बसेस प्रोवाइड कर दीजिए, हमारे स्टूडेंट्स को हमें कम्यूट कराना है। तो ध्यान देंगे, स्टूडेंट से क्या ट्रांसपोर्टेशन फीस स्कूल अलग से चार्ज करता है? बिल्कुल चार्ज करता है। क्या एग्जेम्प्ट होगी? बिल्कुल एग्जेम्प्ट होगी, ठीक है। क्यों? बिकॉज इट इज अ सर्विस प्रोवाइडेड बाय द एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन टू अ स्टूडेंट,
ठीक है। अब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की बसेस खुद की तो नहीं है, उसने भी किसी ट्रांसपोर्टर से ये सर्विसेज ली। हमने देखा है कई स्कूल्स में या कई कॉलेजेस में कैंटीन होती हैं, मिड डे मील होती हैं, तो वो खाना प्रोवाइड कर रहे हैं, तो वो खाना क्या स्कूल खुद बनवा रहा है? वो हो सकता है कई बार केटरिंग करवा रहा हो बाहर से, स्कूल कहीं से किसी को बुला रहा हो कि आप हमारे यहाँ कैंटीन लगा लीजिए, आप जो भी सर्विस प्रोवाइड करेंगे वो हम आपको एक फिक्स अमाउंट दे देंगे उतना, या आप डायरेक्ट स्टूडेंट से चार्ज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर क्या बात करें, जब हमने किसी को बोला कि हम आपको केटरिंग सर्विसेज आप हमारे स्कूल में आके देंगे स्टूडेंट को, हम आपको महीने का 20,000 रुपये, 50,000 रुपये, 1,00,000 रुपये देंगे, तो इस टाइप की सर्विसेज प्रोवाइड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन लेता भी है, ठीक है ना। ऐसी सर्विसेज एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को लेनी पड़ती हैं ताकि वो आगे अपने स्टूडेंट से, अपनी फैकल्टी, अपने स्टाफ को सर्विसेज प्रोवाइड कर सके, तो वो सर्विसेज भी एग्जेम्प्ट कर दी गई। इसका इंटेंशन क्या है, आप यहाँ पे इंटेंशन समझिए। हम जहां भी बात करते हैं, गवर्नमेंट का एक ऑब्जेक्टिव ये होता है कि एजुकेशन को जितना चीप हो सकता है उतना एजुकेशन को चीप बनाए, ताकि जितना ज्यादा से ज्यादा लोग हो सकें कंट्री में, वो एजुकेट हो सकें और उसका फायदा उठा सकें। सो इन ऑर्डर टू मेक एजुकेशन चीपर इन आर कंट्री, द गवर्नमेंट हैज ऑलवेज, फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग ऑफ टाइम, गवर्नमेंट हैज ऑलवेज स्ट्रेस्ड ऑन मेकिंग एजुकेशन चीपर, और उस पर उन्होंने टैक्सेस और वो सारी चीजें कम से कम लगाई हैं या फिर एग्जेम्प्ट रखी हैं, ठीक है। सो यहाँ उन्होंने बोला, क्योंकि देखिए इसका कॉज एंड इफेक्ट होता है। अगर कोई ट्रांसपोर्टेशन है, अब देखते हैं, पहले पढ़ते हैं उसके बाद मैं आपको एनालिसिस एक और बताऊंगा। सर्विसेज प्रोवाइडेड टू एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, टू एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन मतलब एक कुछ ऐसी सर्विसेज हैं जो अगर आप नॉर्मल पब्लिक को प्रोवाइड कर रहे हो तो टैक्स लगेगा, अगर वही सर्विसेज आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को प्रोवाइड कर रहे हो तो गवर्नमेंट ने उसे एग्जेम्प्ट कर दिया, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं, अच्छे से समझ आएगा। ट्रांसपोर्टेशन ऑफ स्टूडेंट फैकल्टी स्टाफ, आप इस किसी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को ट्रांसपोर्टेशन कराना है अपने स्टूडेंट्स का, उनको घर से लेकर स्कूल तक लाना है, तो उन्होंने, मैंने 10 बसेस किराए पर ले ली। अब 10 बसेस का मान लेते हैं मंथली 10 लाख रुपए रेंट किसी ट्रांसपोर्टर ने मुझसे चार्ज किया। अब ट्रांसपोर्टेशन हायरिंग पर, हायरिंग ऑफ व्हीकल्स पर जीएसटी लगता है क्या? बिल्कुल लगता है। रेंटिंग ऑफ व्हीकल पर जीएसटी लगता है, तो वो अब उस 10 लाख पे मुझ पर जीएसटी भी चार्ज करेगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, मैं जो आगे सर्विसेज, मेरी कॉस्टिंग बढ़ गई, एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की कॉस्टिंग बढ़ गई, तो अब मैं आगे जो सर्विस प्रोवाइड करूंगा मेरे को खर्चा भी तो निकालना है ना, तो मैं अपने आप ऑटोमेटिकली एजुकेशन हैवी हो जाती, टैक्स बर्डन पड़ जाता, तो मैं जो आगे फीस स्टूडेंट से चार्ज करता वो ज्यादा चार्ज करता, टैक्स नहीं लेता स्टूडेंट से लेकिन वो फीस भी तो बढ़ जाती। तो उन्होंने क्या करा, ये जो सर्विसेज एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन लेता है उसे भी एग्जेम्प्ट कर दिया, लेकिन हर सर्विस को एग्जेम्प्ट नहीं किया, कुछ एसेंशियल सर्विस को ही एग्जेम्प्ट किया। फॉर एग्जांपल पहला पॉइंट देखेंगे ट्रांसपोर्टेशन, सेकंड पॉइंट देखेंगे केटरिंग सर्विसेज, अगर आप स्टूडेंट्स को, फैकल्टी को, स्टाफ के खाने के लिए कुछ सर्विसेज ले रहे हो वो एग्जेम्प्ट हो जाएंगी। मतलब यहाँ ध्यान से समझने की बात यह है कि अगर कोई केटरर हमें सर्विस प्रोवाइड कर रहा है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को, तो वो हमसे जीएसटी चार्ज नहीं कर सकता। अब केटरर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, अगर मान लो मैं केटरर हूँ तो मैं 10 लोगों को सर्विस प्रोवाइड करता हूँ, 10 क्लाइंट है मेरे, उनका मेरा मंथली केटरिंग है, ठीक है। किसी की शॉप पर मैं केटरिंग देता हूँ, किसी का हॉल है, वो एक शादी की पार्टी होती है, ये पार्टी होती है, वो पार्टी होती है, इन सब में मैं देता हूँ। उनमें से 10 क्लाइंट में से एक मेरा स्कूल भी है जहां पर मैं मंथली केटरिंग सर्विस प्रोवाइड करता हूँ, तो मैं उन 9 जगहों पर तो जीएसटी लगाऊंगा, लेकिन उस एक स्कूल पे जिसपे मैं केटरिंग सर्विस प्रोवाइड करता हूँ उस पर मैं जीएसटी लगा के नहीं दूंगा, क्योंकि वो एग्जेम्प्ट है। आप नोटिफिकेशन का, आप एग्जेम्प्शन का नेचर समझ रहे हो किस टाइप का है। केटरिंग सर्विसेज एज अ होल एग्जेम्प्ट नहीं की, उसने बोला कि सिर्फ अगर आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को प्रोवाइड करोगे तो एग्जेम्प्ट है, ठीक है। तो यहां पर ट्रांसपोर्टेशन एग्जेम्प्ट कर दिया, केटरिंग सर्विसेज एग्जेम्प्ट कर दी, सिक्योरिटी, क्लीनिंग, हाउसकीपिंग। अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को सिक्योरिटी सर्विस प्रोवाइड करती है, वहां पर आपके गार्ड्स होते हैं किसी भी कॉलेज में, स्कूल में, यूनिवर्सिटी में, तो वो एग्जेम्प्ट रहेगा फ्रॉम जीएसटी। क्लीनिंग, हाउसकीपिंग, क्लीनिंग की सर्विसेज हुई, हाउसकीपिंग की सर्विसेज हुई, तो ये सारी सर्विसेज पर भी जीएसटी चार्ज नहीं कर सकते वो लोग, क्योंकि आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हो, ठीक है। अरे ये ब्रैकेट में क्या लिखा है ये पढ़िए, द अबव थ्री are only exempt for educational institution till higher secondary school.
मतलब ये जो तीन सर्विसेज की हमने बात की, ट्रांसपोर्टेशन, केटरिंग सर्विसेज और सिक्योरिटी क्लीनिंग हाउसकीपिंग सर्विसेज, ये एग्जेम्प्ट तो हैं, लेकिन सिर्फ उन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के लिए एग्जेम्प्ट हैं जो हायर सेकेंडरी तक सर्विसेज देता है। मतलब अगर स्कूल की बात करें तो स्कूल हायर सेकेंडरी मतलब 12th स्टैंडर्ड। सो इफ द स्कूल इज टिल 12th स्टैंडर्ड तब तो ये सारी तीनों एग्जेम्प्ट हो जाएंगी, लेकिन अगर उससे ज्यादा हायर स्टडीज की बात की, अगर ग्रेजुएशन या कॉलेज की बात की मैंने, तो अगर कॉलेज किसी से ट्रांसपोर्टेशन सर्विस लेता है तो बॉस उस पर जीएसटी लगता है। कॉलेज अगर किसी से केटरिंग सर्विसेज लेता है तो वो केटरर कॉलेज को जो बिल देगा उस पर जीएसटी चार्ज कर लेगा, क्योंकि एग्जेम्पशन का देखिए कंडीशन लगा दी, एग्जेम्पशन सिर्फ उन्हें मिलेगी जो 12th तक पढ़ा रहे हैं। तो मतलब स्कूल आ गए, प्री स्कूल आ गए, स्कूल से पहले के जो नर्सरी या फिर प्ले ग्रुप होते हैं वो कवर हो गए, तो स्टार्टिंग से लेके 12th क्लास तक जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनको ये तीन सर्विसेज एग्जेम्प्ट हो गई उनके लिए। लेकिन उसके ऊपर अगर आप हायर स्टडीज के लिए सर्विस दे रहे हो तो जीएसटी लग जाएगा। मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ और क्लैरिटी आएगी। एक ट्रांसपोर्टर है भाई साहब, वो ट्रांसपोर्टर एक शॉप, कोई एक फैक्ट्री है उसको भी ट्रांसपोर्टेशन सर्विस देता है, एक स्कूल है 12th क्लास तक का उसे भी ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज देता है, और एक कॉलेज है उसे भी ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज देता है। जब वो फैक्ट्री को ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज दे रहा है तो उस केस में जीएसटी लग जाएगा, एग्जेम्पशन नहीं है, कहीं एग्जेम्पशन। अगर वो स्कूल जो 12th क्लास तक का स्कूल है उसे ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज दे रहा है, जीएसटी नहीं लगेगा, एग्जेम्प्ट है जीएसटी बाय द इफेक्ट ऑफ दिस क्लॉज। वही ट्रांसपोर्टर जब कॉलेज को सर्विसेज देता है ट्रांसपोर्टेशन की, जीएसटी लग जाएगा, वो जीएसटी लगा के देगा। तो अंतर समझ में आ गया? तो ये जो तीनों एग्जेम्पशन है, कंडीशनल एग्जेम्पशन है, कंडीशन लगा दी, ये जो तीनों एग्जेम्पशन है सिर्फ उनके लिए है जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन 12th क्लास तक की, हायर सेकेंडरी तक की एजुकेशन देते हैं, उसके बाद अगर आप देते हो तो ये तीनों एग्जेम्पशन आपके लिए नहीं है। ऐसा क्यों किया गया? कॉलेजेस की फीस आपने देखी है और स्कूल की फीस देखी है, दोनों में बहुत जमीन आसमान का अंतर होता है। ठीक है, और भी कुछ है क्या? जी हाँ, दो सर्विसेज और हैं, एडमिशन और एग्जामिनेशन। अगर कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन कोई एग्जामिनेशन या एडमिशन की सर्विसेज कंडक्ट कराता है, कि एडमिशन लेता है बच्चों का उसके लिए सर्विसेज देता है, या एग्जामिनेशन फीस लेता है, तो इस टाइप की सर्विसेज अगर लेता है तो उस केस में क्या होगा? एग्जेम्प्ट होगा वो जीएसटी से। ठीक है, ऑनलाइन एजुकेशनल जर्नल्स और पीरियोडिकल्स, आपने देखा है कुछ ऑनलाइन एजुकेशनल जर्नल्स भी आते हैं या फिर पीरियोडिकल्स आते हैं जो टाइम टू टाइम आते रहते हैं, जैसे आईसीएआई का एक जर्नल आता है और भी कई कॉलेजेस हैं वहाँ जर्नल आते हैं। तो ये जो जर्नल्स होते हैं या पीरियोडिकल्स होते हैं, ज्यादातर बड़े जो 12th क्लास के बाद कॉलेजेस होते हैं, यूनिवर्सिटीज होती हैं या फिर प्रोफेशनल बॉडीज होती हैं वहां पर आते हैं। तो ये क्या बोल रहे हैं देखिए, एडमिशन और एग्जामिनेशन एग्जेम्प्ट है। एडमिशन अगर आप किसी बच्चे का कर रहे हैं, स्टूडेंट का कर रहे हैं, तो एडमिशन फीस चार्ज होती है, तो दैट इज गोइंग टू बी एग्जेम्प्ट, चाहे वो स्कूल हो या कॉलेज हो। ठीक है, या फिर कोई एंटिटी ऐसी है जो मैंने जैसे पर्टिकुलर स्कूल है मेरा, तो मैंने किसी एंटिटी को बोला, एक ऑर्गेनाइजेशन थी, मैंने कहा भैया मैं एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं कराऊंगा, मैं एडमिशन कंडक्ट नहीं कराऊंगा, बहुत ही बड़ा टास्क होता है, आप आइए, आप हमारे स्कूल में बैठिए, हमारे कॉलेज में बैठिए, और ये जो पूरा प्रोसेस है ये आप कंडक्ट कराइए। तो अब वो मैंने बोला कि आप कितनी फीस चार्ज करेंगे, उन्होंने बोला इस पूरे की हम 5 लाख रुपए फीस आपसे चार्ज करेंगे। तो ऐसा अगर मैं किसी से सर्विस ले लेता हूँ, ऐसी एजुकेशन इंस्टीट्यूशन किसी से सर्विस लेता है एडमिशन रिलेशन में या एग्जामिनेशन के रिलेशन में, तो क्या होगा? वो एग्जेम्प्ट हो जाएगी, वो मुझसे जीएसटी चार्ज नहीं करेगा। कोई ऑनलाइन एजुकेशन जर्नल या पीरियोडिकल्स मुझे प्रोवाइड कर रहा है, मुझे मतलब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को, तो वो भी एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ब्रैकेट में क्या लिखा है? डज नॉट अप्लाई टू स्कूल्स टिल हायर सेकेंडरी और वोकेशनल इंस्टीट्यूशन। यहाँ पर उल्टा सीन कर दिया, उल्टा सिनेरियो हो गया। यहाँ पर ऊपर बोला कि 12th क्लास तक ये सर्विसेज मिल रही हैं अगर किसी इंस्टीट्यूशन को, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को, तो वो एग्जेम्प्ट रहेंगी। यहाँ पर बोला कि ये जो सर्विस है वो स्कूल कॉलेजेस को मिल रही है, हायर सेकेंडरी तक मिल रही है, तो एग्जेम्प्ट नहीं होगी। अगर उससे ज्यादा किसी कॉलेज को या किसी यूनिवर्सिटी ये सर्विस ले रही है तो उस केस में ये एग्जेम्प्ट हो जाएगा। ठीक है,
तो डिफरेंट था सिनेरियो वो, इसलिए क्योंकि यहाँ पर ही ये यूज होता है, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में ही ये यूज होता है, तो उसमें एग्जेम्पशन उन्होंने दी थी। तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की जो सर्विसेज है दो टाइप में डिवाइड किया, एक तो जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन यहाँ पर है, लेट अस सी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ये है, एक तो वो आगे सर्विसेज प्रोवाइड करता है और एक कुछ लोग उसे सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो दोनों अलग अलग बातें हैं। तो जो वो सर्विस प्रोवाइड करता है स्टूडेंट फैकल्टी स्टाफ को या फिर एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए, वो सारी सर्विसेज एग्जाम, और कुछ ऐसी सर्विसेज हैं जो लोग इंस्टीट्यूशंस को प्रोवाइड करते हैं, तो उसमें ट्रांसपोर्टेशन सर्विस अगर दे रहे हो, केटरिंग सर्विस अगर दे रहे हो, सिक्योरिटी हाउसकीपिंग या क्लीनिंग सर्विसेज दे रहे हो 12th तक के स्कूल्स को, तो एग्जेम्प्ट होगी। कॉलेजेस या यूनिवर्सिटी को एग्जेम्प्ट नहीं होगी। उसके बाद एडमिशन फीस है, एग्जामिनेशन फीस है, कुछ मैंने किसी एंटिटी को बोला कि मेरे यहाँ आके एडमिशन कंडक्ट कराओ, मेरे यहाँ आके एग्जाम कंडक्ट करवाओ, या फिर मैंने बोला कि एजुकेशन जर्नल्स वगैरह की सर्विस ली, ऑनलाइन एजुकेशन जर्नल्स की, तो वो जो सर्विस मैं ले रहा हूँ वो भी एग्जेम्प्ट होगी। बट लास्ट वाले पॉइंट में उन्होंने क्या बोला कि अगर ये जो ऑनलाइन जर्नल्स वाली सर्विस जो एग्जेम्पशन दी है वो कॉलेजेस को तो रहेगी एग्जेम्प्ट, लेकिन स्कूल्स को एग्जेम्प्ट नहीं रहेगी। ठीक है, चलिए अब हम हेल्थ केयर सर्विसेज की बात करते हैं। हेल्थ केयर सर्विसेज में क्या बोल रहे हैं, वेटनरी क्लिनिक। वेटनरी क्लिनिक्स क्या होते हैं, जो एनिमल्स और बर्ड्स के लिए जो डॉक्टर्स होते हैं उन्हें वेट बोलते हैं, और इस टाइप के क्लिनिक होते हैं, जैसे हमारे क्लिनिक होते हैं ह्यूमंस के लिए, वैसे एनिमल्स के लिए जो क्लिनिक होते हैं वो किसी भी तरह की कोई सर्विस देंगे दैट विल बी एग्जेम्प्ट, कभी भी जीएसटी चार्ज नहीं होगा एनिमल्स और बर्ड्स के लिए। सेकेंड उन्होंने बोला हेल्थ केयर सर्विसेज बाय क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट और ऑथराइज प्रैक्टिशनर और पैरामेडिक्स। उन्होंने बोला कि हेल्थ केयर सर्विसेज अगर कोई क्लिनिक है, कोई हॉस्पिटल है या कोई क्लिनिक है, इस टाइप का कोई एस्टेब्लिशमेंट है, वो आपको हेल्थ केयर सर्विसेज दे रहा है, नो जीएसटी। ऑथराइज प्रैक्टिशनर है, कोई डॉक्टर के यहाँ गए, आपने उससे एक प्रेस्क्रिप्शन लिखवाया, उनकी 500 रुपीज फीस थी, नो जीएसटी। कोई पैरामेडिक्स है, जो सपोर्ट स्टाफ होता है, वो कोई सर्विसेज दे रहा है, नो जीएसटी। हमेशा मैं आपको बता देता हूँ, गवर्नमेंट का दो चीजों पर खासा ध्यान रहता है, one is the education of their country, the other one is the healthcare services. They want both these services to be accessible to the general public and they also want these services to be as cheap as possible. Okay? So that is why they have said कि कोई आप कभी भी डॉक्टर्स के जाते होंगे तो आप देखते होंगे डॉक्टर्स का जो बिल होता है या रिसीट होती है उस पर जीएसटी चार्ज नहीं होता। सो डॉक्टर्स या मेडिकल सर्विसेज जो हैं इस टाइप की हेल्थ केयर सर्विसेज, दीज आर ऑल एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी। मेडिसिंस को इसमें इंक्लूड नहीं करेंगे, मेडिसिंस को इसमें इंक्लूड करने की गलती नहीं करेंगे, मेडिसिंस पर जीएसटी लगता है। ठीक है, हेल्थ केयर सर्विसेज की बात कर रहे हैं, क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट, तो क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट मतलब कोई क्लिनिक या हॉस्पिटल, तो वो जो सर्विसेज दे रहा है दैट इज एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी। कोई एक अकेला प्रैक्टिशनर है, ऑथराइज प्रैक्टिशनर है, वो बैठा हुआ है आपको प्रिस्क्रिप्शन दे रहा है, दैट इज एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी। पैरामेडिक्स है, एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी। राइट, एम्बुलेंस सर्विसेज, अगर एम्बुलेंस सर्विसेज भी कोई कहीं से भी आप किसी हॉस्पिटल से एम्बुलेंस बुलाएं या लोकल एम्बुलेंस बुलाएं, एग्जेम्प्ट फ्रॉम जीएसटी। वो जितने भी पैसे आपसे चार्ज करेगा ही विल नॉट चार्ज जीएसटी। लास्ट, ब्लड बैंक। ब्लड बैंक कई टाइप की सर्विसेज देता है, मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। जब एक बेबी बॉर्न होता है तो उसके कुछ स्टेम सेल्स होते हैं, वो उन्हें जो एम्बिलिकल कॉर्ड होता है वो प्रिजर्व करके रखते हैं बहुत सालों तक। वो क्यों करते हैं, कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है, कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं, कुछ ऐसे डिसीजेस होते हैं, इफ यू गो थ्रू दोस डिसीजेस दैट पर्टिकुलर स्टेम सेल्स वो बहुत यूज आते हैं आपके लिए। तो एक तो ये हो गई कि वो स्टेम सेल्स जो होते हैं वो प्रिजर्व करके रखते हैं। आप पूछेंगे तो आपको शायद पता चले कि आपके स्टेम सेल्स भी प्रिजर्व करके कहीं रखे हुए होंगे। सो इरिस्पेक्टिव ऑफ दैट, दूसरी सर्विसेज क्या होती हैं, अगर मुझे फॉर एग्जाम्पल कभी ब्लड की जरूरत पड़ती है किसी को, तो ब्लड परचेज करता है ब्लड बैंक से, तो इन दोनों ही केसेस में प्रिजर्वेशन ऑफ स्टेम सेल उसके लिए एक फीस चार्ज करता है। ऑब्वियसली कोई फ्री में नहीं रखता है इन सब चीजों को, और अगर आप ब्लड खरीद के लाते हैं कहीं से तो वो भी एक फीस चार्ज करता है, बट इन दोनों ही सर्विसेज पर जीएसटी नहीं चार्ज होता। ठीक है, सो ये हेल्थ केयर रिलेटेड सर्विसेज थी, तो हमने ये भी कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे जो हमारे रिमेनिंग एग्जेम्पशंस के टॉपिक हैं, वी विल कवर दैट इन नेक्स्ट क्लास। ओके, आई होप समझ आया होगा। कोई भी डाउट हो यू कैन आस्क मी ऑन माई नंबर, यू कैन मैसेज मी, यू कैन कॉल मी। चलिए, थैंक यू सो मच, एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट क्लास। थैंक यू, बाय बाय एंड टेक केयर।